हेलो फ्रेंड्स, तो आज की लंच थाली में मैं खा रही हूँ ये आलू घिया एंड पनीर की सब्जी है। और साथ में बनाई है मैंने ये पूड़ी। ये अमरनाथ का एक आटा आता है हमारे यहाँ पे, उसकी मैंने ये पूड़ियाँ बनाई हैं। इसमें मूली कद्दूकस करके डाल रखी है, हरी वाली चटनी, और ये है खीरे का रायता। तो मैं खा के बताती हूँ आपको कैसी बनी है। बहुत टेस्टी बनी है। तो चटनी के साथ में भी खा सकते हैं।